once again guys, आज से मित्रों का फिर से एक और वीडियो में लेकर के आ गया हूँ, जो कि फिर से एक अनबॉक्सिंग वीडियो है। तो इसमें हम आज देखेंगे कि इस पैक में क्या है और कैसा है। तो इसके बारे में फुल डिटेल्स लेते हैं। तो चलिए वन बाय वन इसे फाड़ करके यानी इसे कट करके देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं इसे फाड़ता हूँ और देखता हूँ कि इसमें क्या निकलती है। तो सबसे पहले इसे कट कर लेते हैं इस तरह से। तो चलिए, इसे कट कर लिया और कट करने के बाद इसके अंदर से निकलता है एक डब्बा, जो कि ये है। और साथ में पैकेट तो किसी काम का नहीं है। उसके बाद इसमें से कुछ और भी नहीं निकलता। ये थोड़ा फोम वगैरह है, जो प्लास्टिक की मतलब क्वालिटी को अच्छी करने के लिए दिया गया था। तो प्लास्टिक भी अच्छी क्वालिटी की है। साथ में इसके अंदर से ये एक डब्बा निकलता है, साथ में एक बिल निकलती है दोस्तों। तो ये है बिल। टोटल बिल हमारे पास जो है ये है कितने का, ये बिल अमाउंट हमें मिल जाती है 810 रुपये की। साथ ही में जब इसे लेते हैं तो ये एक डब्बा आता है, जो कि बोया का एमोन मैक है दोस्तों। तो इसे भी खोल करके देख लेते हैं क्या क्या मिलते हैं। डब्बा तो थोड़ा पचक गया है, दब गया है, चूँकि ट्रांसपोर्ट से आने के कारण। चूँकि ऑनलाइन मैंने अमेजोन से मंगाया था। इसका रेट 810 रुपये पड़ा दोस्तों। अगर आपको भी अच्छा लगे तो ले लीजिएगा। मैं इसे एक करके देख के बताता हूँ इसमें क्या क्या मिल जाती है। तो इसे ओपन करते हैं इस तरह से। तो अंदर से एक बैग मिलता है। बैग की क्वालिटी थोड़ी अच्छी है। बैग की क्वालिटी अच्छी क्वालिटी की मिलती है। बैग है ये, यहाँ रख देते हैं बैग को और डब्बा को देख लेते हैं क्या निकलता है। डब्बा में उसके साथ एक कार्ड निकलती है और अंदर से एक निकल आती है ये बुक दोस्तों। ये बुक है, गाइड बुक है। तो इसका यूज कैसे करना है टोटल डिटेल्स में मिल जाती है। अगर आपको समझ में ना आए तो इसे देख भी सकते हैं। तो इसे भी आप साइड कर लेते हैं। साथ में ये डब्बा है, इसके अंदर कुछ भी नहीं, डब्बा खाली हो गई दोस्तों। तो डब्बा को भी हटा देते हैं। साथ में ये दिया गया है कुछ कार्ड वगैरह, वारंटी कार्ड है, इसे फिल करना है, अगर ज़रूरत है तो। नहीं हो तो इसे भी साइड कर लेते हैं। साथ में इसके अंदर से निकलती है हमारी ये मैक, जो कि मैंने अभी बात करने वाला हूँ। इस मैक के बारे में मैंने ऑर्डर किया था और इसके अंदर से ये कुछ पिन वगैरह निकल जाते हैं। और उसमें से ये मैक, जो कि ये है दोस्तों, ये है मैक, बोया का एमोन मैक, जिसे मैंने ऑर्डर किया था। तो ये मैक है दोस्तों। इसे भी साइड कर लेते हैं। इसके बारे में बातें करेंगे थोड़ी देर में, उससे पहले कि इसके बारे में हम लोग बातें कर लें। तो ये है इसके साथ जो जो कुछ मिलते हैं क्लिप वगैरह, वो सारी चीज़ देख लेते हैं। ये देखिए, ये मिलते हैं एक एडेप्टर, जो कि अगर इसके साथ ही ये 3.0 का जो एडेप्टर है मोबाइल के साथ, अगर हम इसे चाहे किसी स्पीकर वगैरह के साथ लगाने तो इसका यूज कर सकते हैं, इसे कनेक्ट करके साथ में। उसके साथ ही इसके साथ मिलता है ये रबर बैंड। ये मिलता है, ये नाम मैं भूल रहा हूँ, बस इसे फोम कह सकते हैं। अगर इससे रबर, तो अगर इसे यूज करना है तो मैं इसे यहाँ पर लगा के यूज कर सकता हूँ। साथ में ये दोनों चीज़ें ये है, ये आप देख सकते हैं, ये लगभग 20 फीट के आसपास की वायर होती है, जो कि मात्र 810 रुपये में मिली है। तो ये वायरलेस वाली फीलिंग भी से यूज करने पर मिल जाती है ये। और इसमें एक क्लिप मिलती है, जो कि आपको अपने कॉलर में लगाने के लिए दी जाती है। आप इसे सेट करके अपने कॉलर में यूज कर सकते हैं बहुत ही आसानी से दोस्तों। तो ये रहा। और इसके साथ ही एक बैटरी भी मिलती है, जो कि यूज करने के लिए काम देगा उस टाइम में जब आप इसे यूज करेंगे। तो इसे खोल करके देख लेते हैं इसमें से क्या निकलती है। और तो इसे खोलते हैं तो ये खाली है। और इस बैटरी को आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं, बैटरी को यूज कर सकते हैं। साथ में इसे यूज कर लेंगे आसानी से। अगर आप, मैं इसमें और भी कुछ थोड़ी डिटेल्स दे दूँ तो यहाँ पर दिया गया है सेटिंग्स, जो कि अगर आप कैमरा में यूज करते हैं तो इसे ऊपर की ओर ऑन करना है। और फ़ोन में यूज करता है स्मार्टफोन में तो नीचे की ओर। तो इसे क्या, फ़ोन में, कैमरा में और मोबाइल में, तीनों चीज़ में बहुत ही आसानी से यूज कर सकते हैं। तो इसे कह सकते हैं कि बेस्ट कैमरा माइक है या फिर फ़ोन माइक है, जो कि एक यूट्यूबर के लिए बहुत ही अच्छा माइक है दोस्तों। तो मैं इसे सजेस्ट करता हूँ कि आपको अगर अच्छा लगे तो इसे भी ही यूज करें आप अपने फ़ोन्स में। यूट्यूब वीडियो बनाने के लिए कैमरा है तो भी इसे ही यूज करें। ये बैग ही की क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है दोस्तों। तो इस तरह से ये मैक हमें मिलता है, जिसका यूज आप लोग करें। अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा दोस्तों तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। चैनल को अधिक वीडियो पाना चाहते हैं, क्योंकि अनबॉक्सिंग वीडियो मैं ज़्यादा बनाता नहीं हूँ तो क्वालिटी थोड़ी कम है, थोड़ी जानकारी मैं कम दे पाया हूँ। तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, मैं वीडियो की क्वालिटी को सुधारूंगा और थोड़ी और जानकारी आप लोगों के लिए लाऊंगा दोस्तों। बाय बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। आपका दिन शुभ हो। भारत माता की जय।